Hey guys, how are you? In this video, we will be learning about the Delhi Sultanate. This is the continuation part of our series, Lucent Objective, we are discussing. So, Delhi Sultanate, which was from 1206 to 1526, we will be discussing about every question, MCQ. And we will also try to understand the concept also behind this Delhi Sultanate. So if you are new to the channel, then definitely consider subscribe and अगर bell icon को भी press कर लोगे तो जो भी latest videos हैं उनका notification आपको मिलता रहेगा. So the first question, where did the traveler Ibn Battuta come from? So he was from Morocco. Ibn Battuta was from Morocco, and Morocco is the country which is situated in East Africa. Okay, so Morocco will be the right answer. Next question. Muhammad bin Tughlaq was proficient in. He was proficient in. Muhammad bin Tughlaq was proficient in calligraphy. He was very efficient calligrapher. The Khilji Sultans of Delhi were. Who were they? They were Turks. They were Turks. The Sultan who described himself as the Sikandar-e-Sani, the second Alexander, was. He was. Alauddin Khilji is the right answer. The largest standing army of the Sultanate directly paid by the state was created by. So the correct answer will be Muhammad bin Tughlaq. Ibn Battuta visited India during the reign of. He came to India during the reign of Muhammad bin Tughlaq. So correct answer will be D. The Qutb Minar was completed by famous ruler. So it was started by Qutbuddin Aivak, but it was not finished by him, and later on it was finished by his son-in-law. Correct answer will be Iltutmish is the right answer. Next, which of the following are correctly matched? We have to see the persons and events related to them. So first is Sultan Mahmud, second is Muhammad Ghori, third is Alauddin Khilji, and fourth is Muhammad bin Tughlaq. So we have to match this. Which of these are correctly matched, we have to find out. So out of these, one and two is correctly matched, that Sultan Mahmud sacked the Somnath. He attacked the Somnath. Somnath Mandir is there in Gujarat, and Muhammad Ghori, the conquest of South Sindh is very famous. So correct answer will be A. Next, dekhte hain. Lodi dynasty was founded by. It was founded by Ibrahim Lodi. So correct answer is Bahlol Lodi. Lodi dynasty was founded by Bahlol Lodi. Yahya bin Ahmad Sirhindi, the author of Tarikhe मुबारक शाही, लिव्ड इन द पीरियड ऑफ. किसके पीरियड में यहिया बिन अहमद सरहिंदी रहे थे? क्या ये खिलजी में रहे थे, तुगलक में रहे थे, सैयद में रहे थे, या लोदी में रहे थे? तो करेक्ट आंसर है इसका सैयद डायनेस्टी में. मोहम्मद बिन तुगलक चेंज इज कैपिटल फ्रॉम दिल्ली टू देवगिरी. देवगिरी को दौलताबाद भी कहते हैं. बिकॉज ही वॉन्टेड क्या करना चाहता था ये? Because he wanted to escape from Mongol invasion. Correct answer is D. The contemporary chronicles of Sayyid period is. Correct answer is Tarikhe Mubarak Shahi. Amir Khusro was a famous court poet of. तो ये एक बहुत famous court poet थे. किसके साथ में? तो ये थे अलाउद्दीन खिलजी के साथ में. Correct answer है B, अलाउद्दीन खिलजी. नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं. अलाउद्दीन खिलजी कैप्चर्ड द दिल्ली थ्रोन आफ्टर सिक्योरिंग फैबुलस वेल्थ फ्रॉम. कहाँ से जीता था फैबुलस वेल्थ, कहाँ से जीत के आए थे, उसके बाद ही ये दिल्ली पे कब्जा किया था. तो करेक्ट आंसर है इसका देवगिरी यानी कि दौलताबाद. वहाँ से ये काफ़ी सारा धन जीत के लाया था. हु ऑफ द फॉलोइंग वॉज कंटेम्प्रोरी ऑफ चेंगीज़ खान. सो करेक्ट आंसर विल बी इल्तुतमिश.
विथ रेफरेंस टू सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स. अलाउद्दीन खिलजी फिक्स द प्राइसेस ऑफ फूड ग्रेन्स. अलाउद्दीन खिलजी वॉज फर्स्ट सुल्तान हु पेड हिज सोल्जर्स इन कैश. ड्यूरिंग अलाउद्दीन खिलजी रूल द शेयर ऑफ लैंड रेवेन्यू टू बी पेड बाई पीजेंट वॉज रेज टू हाफ ऑफ द प्रोड्यूस. तो ये सभी जो है ना स्टेटमेंट सभी सही हैं. ठीक है, एक तो इसने क्या किया कि फूड ग्रेन का प्राइस जो है फिक्स कर दिया. फिर इसने क्या किया कि जो भी सोल्जर्स जो थे पहले उनको क्या दिया जाता था, उनको फूड वगैरह दे दिया जाता था, उनको कैश देना शुरू कर दिया. एंड देन अलाउद्दीन खिलजी ऑल्सो रेज्ड द प्रोड्यूस जो भी किसान पैदा करता था उसका हाफ उसको स्टेट को देना पड़ता था. सो करेक्ट आंसर इज डी, 1, 2, 3 ऑल आर करेक्ट. नेक्स्ट, हु अमंग द फॉलोइंग दिल्ली सुल्तान्स इज नोन फॉर इंट्रोड्यूसिंग मार्केट कंट्रोल मैकेनिज्म. मार्केट कंट्रोल मैकेनिज्म वॉज इंट्रोड्यूस्ड बाई अगेन अलाउद्दीन खिलजी. सो करेक्ट आंसर इज सी. करेक्ट आंसर इज सी, अलाउद्दीन खिलजी. हु वॉज द दिल्ली सुल्तान वेन द थ्रेट ऑफ इन्वेशन ऑफ बाई मंगोल्स अंडर चेंगीज खान लूम्ड ओवर इंडिया. सो करेक्ट आंसर इज इल्तुतमिश. इल्तुतमिश जो था चंगेज खान के समकालीन भी था और इसी के समय एक बार खतरा बिल्कुल आ गया था ऊपर. ड्यूरिंग द रेन ऑफ अलाउद्दीन खिलजी हु वेर आमिल्स. आमिल्स वेर गवर्नमेंट एजेंट्स टू कलेक्ट लैंड रेवेन्यू. कौन थे आमिल्स? आमिल्स वैसे गवर्नमेंट के एजेंट थे जो कि लैंड रेवेन्यू को कलेक्ट करने के लिए नियुक्त किए गए थे. हु अमंग द फॉलोइंग वॉज द ऑथर ऑफ तारीख़ अलाई. तारीख अलाई विच कंटेन्स द डिटेल्स ऑफ फर्स्ट फ्यू ईयर्स ऑफ सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी. तारीख अलाई जो था ये अलाउद्दीन से रिलेटेड है ना, तो इसका सही आंसर हो जाएगा अमीर खुसरो. तारीख अलाई किसके द्वारा लिखा गया था? अमीर खुसरो. हु अमंग द फॉलोइंग वॉज द फर्स्ट मुस्लिम मिलिट्री कमांडर हु एनेक्स्ड द बिहार एंड बंगाल बाई द ओवर थ्रोइंग सेन डायनेस्टी. सेन डायनेस्टी को ओवर थ्रो करके किसने पहला वो मुस्लिम मिलिट्री कमांडर बना था जिसने बिहार में अपना परचम लहराया था? ये था बख्तियार खिलजी. करेक्ट आंसर है बी, बख्तियार खिलजी. इसका जो है बिहार में इसका मकबरा भी है ना, बिहार शरीफ में बख्तियार खिलजी का, बहुत इंपॉर्टेंट है. हु अमंग द फॉलोइंग सुल्तान्स वॉज एडवाइज बाई काजी मुघीसुद्दीन टू एक्ट अकॉर्डिंग टू द लॉज ऑफ शरीयत बट द सुल्तान रिजेक्टेड हिज एडवाइस. तो ये इसका सही आंसर है अलाउद्दीन खिलजी. अलाउद्दीन खिलजी वो सुल्तान था जिसको काजी मुघीसुद्दीन ने एडवाइस किया था अकॉर्डिंग टू लॉ ऑफ शरीयत के तरीके से आप शासन कीजिए, बट इसने डिनाई कर दिया था. कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स. महादे मांस ग्रांट वेयर अवार्डेड टू. महादे मांस किसको दिया जाता था? करेक्ट आंसर है सभी को. ये रिलीजियस डिबोटीज को भी दिया जाता था, पर्सन ऑफ नोबल लिनियज को, डिस्टिट्यूट पर्सन इनकेपेबल ऑफ अर्निंग इनको भी, सबको दिया जाता था. मेन ऑफ लर्निंग को भी दिया जाता था. तो करेक्ट आंसर है इनमें से सभी. नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं. एसर्शन और रीजन वाला सवाल है. मोहम्मद बिन तुगलक शिफ्टेड हिज कैपिटल फ्रॉम दिल्ली टू देवगिरी दैट इज कॉल्ड दौलताबाद. रीजन क्या है? देयर वर रिपीटेड मंगोल इन्वेशंस ऑन दिल्ली ड्यूरिंग हिज रेन. तो ये बिल्कुल सही है, ये रीजन भी सही है और एसर्शन भी सही है. तो बोथ करेक्ट है, बोथ ए एंड आर आर ट्रू एंड आर इज करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ ए. हो कह रहा था कि मोहम्मद बिन तुगलक के समय में मंगोलों का जो है आक्रमण का खतरा काफ़ी बढ़ गया था, इसके चक्कर में इस डर के मारे इसने अपनी राजधानी जो है दिल्ली से दौलताबाद शिफ्ट कर दी थी. आगे बढ़ते हैं. द मिडाइवल रूलर हु वॉज द फर्स्ट टू इस्टेब्लिश ए मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर दैट इज कॉल्ड दीवाने कोही, ये किसने किया था? दीवाने कोही जो था ये मोहम्मद बिन तुगलक ने पहली बार अलग से एक मिनिस्ट्री बनाई थी दीवाने कोही करके, मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर कहते हैं इसको, मोहम्मद बिन तुगलक इसका सही आंसर. आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चंस को. नेक्स्ट क्वेश्चन है. इन दिल्ली सल्तनत एन एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट कॉल्ड प्रगना
वॉज हेडेड बाई ऑफिशियल नोन एज प्रगनान। कौन इसको हेड करता था? तो इसको हेड करता था प्रगना को आमिल। आमिल आमिल जो था एक अधिकारी था, गवर्नमेंट ऑफिशियल था, जो प्रगना को हेड किया करता था। नेक्स्ट देखते हैं, हु एमंग द फॉलोइंग सुल्तान ऑफ दिल्ली हैड एक्सेप्टेड द सुजेनिटी ऑफ तुमराइड रूलर मिर्जा शाहरुख। तो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा, करेक्ट आंसर है इसका खिज्र खान सैयद डायनेस्टी का। ठीक है, खिज्र खान सैयद डायनेस्टी का। हु एमंग द फॉलोइंग अपॉइंटेड इब्न बतूता एज द चीफ काजी ऑफ दिल्ली। तो ये किया था मोहम्मद बिन तुगलक ने, मोहम्मद बिन तुगलक ने। इब्न बतूता मोहम्मद बिन तुगलक के ही शासनकाल में आया था और मोहम्मद बिन तुगलक ने इसको खुश होकर काजी, चीफ काजी दिल्ली का बना दिया था। ठीक है, चीफ काजी दिल्ली का बना दिया था। नेक्स्ट देखते हैं, हु एमंग द फॉलोइंग वॉज नॉट ए नोबल अंडर अलाउद्दीन खिलजी। तो करेक्ट आंसर है मुनीम खान। मुनीम खान जो था ये खिलजी के समय नहीं था, ये ऐनुमुल्क मुल्तानी था, जफर खान था, नुसरत खान था, बट मुनीम खान नहीं था इसके समय में। करेक्ट आंसर है मुनीम खान। मलिक काफूर वॉज झूज जनरल। तो ये मलिक काफूर जो अलाउद्दीन खिलजी की रखेल भी था, ये मतलब दोनों के रिलेशन गंदे थे, लेकिन जनरल भी था इसका, बहुत ख़तरनाक भी था ये, एक कहीं ना कहीं बहुत बड़ा रोल प्ले किया अलाउद्दीन को इसके एम्पायर को बढ़ाने में। आगे बढ़ते हैं, इन मिडाइवल इंडिया व्हाट डिड टर्म जीतल रेफर। जीतल क्या था? जीतल एक क्वाइन था। ठीक है, जीतल जो था मिडाइवल इंडिया में एक क्वाइन था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, विथ रेफरेंस टू दिल्ली सल्तनत हु वॉज द फाउंडर ऑफ सैयद डायनेस्टी। सैयद डायनेस्टी का फाउंडर कौन था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, सैयद डायनेस्टी का जो फाउंडर था उसका नाम था खिज्र खान, खिज्र खान। ठीक है, विच ऑफ द फॉलोइंग सुल्तान फाउंडेड ए टाउन वेयर नाउ स्टैंड्स आगरा। आगरा का किस, आगरा का फाउंडेशन का किसको श्रेय जाता है? तो करेक्ट आंसर है इसका, आगरा को फाउंड करने वाला था, करेक्ट आंसर है इसका सिकंदर लोदी। आगरा को फाउंड किसने किया था? सिकंदर लोदी ने। और बहुत रिपीटेड सवाल है, बीपीएससी में, यूपीपीसीएस में आया हुआ है। विच वन ऑफ द फॉलोइंग सुल्तान ऑफ दिल्ली इंट्रोड्यूस्ड मीजर्स फॉर इम्प्रूविंग द क्वालिटी ऑफ फ्रूट्स। क्वालिटी ऑफ फ्रूट्स को इम्प्रूव करने के लिए किसने मीजर लाया था? तो करेक्ट आंसर है फिरोज तुगलक ने, फिरोज तुगलक ने इसके लिए मीजर लेके आया था। विच वन ऑफ द फॉलोइंग डायनेस्टीज रूल्ड ओवर इंडिया आफ्टर द इन्वेशन ऑफ तैमूर। तैमूर के आक्रमण के बाद किसने भारत पे शासन किया था? तो करेक्ट आंसर है इसका सैयद डायनेस्टी ने, सैयद डायनेस्टी ने। विच ऑफ द फॉलोइंग सुल्तान्स हैड ग्रेटेस्ट नंबर ऑफ स्लेव्स इन हिज कोर्ट। सबसे ज़्यादा स्लेव्स किसके पास थे? क्या वो बलबन था, क्या वो अलाउद्दीन खिलजी था, क्या वो मोहम्मद बिन तुगलक था, या फिरोज तुगलक था? तो करेक्ट आंसर है इसका फिरोज तुगलक। फिरोज तुगलक के पास सबसे ज़्यादा जो है स्लेव्स हुआ करते थे। नेक्स्ट है, विच ऑफ द फॉलोइंग सुल्तान्स प्रोवाइडेड एम्प्लॉयमेंट टू अंडर अनएम्प्लॉयड्स। कौन से सुल्तान ने अनएम्प्लॉयड्स को एम्प्लॉयमेंट दिया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा फिरोज तुगलक ने, फिरोज तुगलक ने अनएम्प्लॉयड जो थे उनको एम्प्लॉयमेंट दिया था। व्हेन ही अटेंड किंगशिप ही वाज क्वाइट इंडिपेंडेंट ऑफ रूल्स एंड अदर्स ऑफ शरीयत फॉर विच सुल्तान बर्नी मेड दिस स्टेटमेंट। तो इसका सही आंसर हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा अलाउद्दीन खिलजी जो है शरिया रोरिया को नहीं मानता था। आगे बढ़ते हैं, इन द सल्तनत पीरियड हाईएस्ट रूरल अथॉरिटी फॉर लैंड रेवेन्यू वाज क्या था? सल्तनत पीरियड में हाईएस्ट रूरल अथॉरिटी जो कि कलेक्ट करता था रेवेन्यू वो था चौधरी, और यही चौधरी आज के डेट में भी चलता रहता है। चौधरी जो होते हैं वो जनरली माने जाते हैं कि रेवेन्यू कलेक्ट करने वाला, आज भी प्रेस्टीजियस इनको माना जाता है। हु वाज द फर्स्ट रूलर ऑफ स्लेव डायनेस्टी। स्लेव डायनेस्टी का पहला रूलर था कुतुबुद्दीन ऐबक। करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, कुतुबुद्दीन ऐबक। नेक्स्ट, हु वाज द रूलर ऑफ देवगिरी एट द टाइम ऑफ अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी ने देवगिरी पे आक्रमण करके बहुत सारा धन जीता था, और उस समय यहाँ का जो राजा था उसका नाम था रामचंद्र देव। करेक्ट आंसर है रामचंद्र देव, ये 47th बीपीएससी में पूछा गया है। विच ऑफ द फॉलोइंग सुल्तान्स ऑफ दिल्ली वॉज नोन एज द लाख बख्श। तो गिवर ऑफ लाख्स कहते हैं इल्तुतमिश को, इल्तुतमिश को कहते हैं। बहुत आसान सवाल है, बहुत रिपीटेड भी है।
मोहम्मद बिन तुगलक शिफ्टेड हिज कैपिटल फ्रॉम दिल्ली टू कहाँ पे, दिल्ली टू देवगिरी, और देवगिरी को ही हम लोग कहते हैं दौलताबाद। सो करेक्ट आंसर इज ए दौलताबाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है तैमूर द लेम इन्वेडेड इन्वेडेड इंडिया ड्यूरिंग द रेन ऑफ, किसके शासनकाल में तैमूर ने भारत पर आक्रमण किया था। तो तैमूर ने जो है भारत पर आक्रमण किया था मोहम्मद शाह तुगलक के समय में, मोहम्मद शाह तुगलक के समय में तैमूर लंग ने आक्रमण किया था भारत पे। ठीक है, हु वॉज द फर्स्ट मुस्लिम रूलर ऑफ दिल्ली, पहला मुस्लिम रूलर जो कि दिल्ली का था, वो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका कुतुबुद्दीन ऐबक, क्योंकि ये स्लेव डायनेस्टी का पहला रूलर था। ठीक है, और फाउंडर भी था। नेक्स्ट है हु अमंग द फॉलोइंग सुल्तान बिल्ड द फिफ्थ स्टोरी ऑफ कुतुबुद्दीन ऐबक, पांचवा स्टोरी किसने बनवाया था। तो देखो कुतुबुद्दीन ऐबक ने इसको स्टार्ट किया था, इल्तुतमिश ने इसको फिनिश किया था, लेकिन पांचवा जो स्टोरी है ना इसको बनाया था फिरोज शाह तुगलक ने, पांचवा स्टोरी एक और एक्स्ट्रा बनाया था फिरोज शाह तुगलक ने। करेक्ट आंसर है फिरोज शाह तुगलक। विच वन ऑफ द फॉलोइंग रूलर्स फ्रॉम सेंट्रल एशिया कंकर्ड नॉर्थ इंडिया इन 1192। करेक्ट आंसर है मोहम्मद गजनबी, मोहम्मद गोरी, सॉरी गजनबी नहीं, करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका मोहम्मद गोरी। इसकी लड़ाई हुई थी तराइन की युद्ध, और पृथ्वीराज तराइन के दूसरी युद्ध में पृथ्वीराज चौहान को इसने हरा दिया था, और इसके बाद ये नॉर्दर्न इंडिया को जीत लिया था, और फिर इसी के बाद जो है कुतुबुद्दीन और ऐबक जो इसका दास था, इसने यहाँ पे दास वंश की स्लेव डायनेस्टी का या फिर मामलुक डायनेस्टी भी बोलते हैं इस्टेब्लिशमेंट कर दिया था। हु ऑफ द फॉलोइंग वाज फर्स्ट वुमेन रूलर ऑफ मिडाइवल इंडिया, तो करेक्ट आंसर है रजिया सुल्तान, ये कौन नहीं जानता है, सभी जानते होंगे इसको। द सिटी ऑफ जौनपुर वॉज फाउंडेड इन मेमोरी ऑफ, जौनपुर किसके मेमोरी में फाउंड किया गया था, तो करेक्ट आंसर है फिरोज शाह तुगलक के मेमोरी में, फिरोज शाह तुगलक के सॉरी मोहम्मद बिन तुगलक के मेमोरी में ये फाउंड किया गया था, मैं अगर गलत हूँ, मोहम्मद बिन तुगलक के, फिरोज शाह तुगलक के मेमोरी में हिसार, फिरोजाबाद है ना, ये सब किया गया था। नेक्स्ट देखते हैं, लेकिन जौनपुर आए तो आपको क्या समझना है, मोहम्मद बिन तुगलक। हु अमंग द फॉलोइंग विटनेस द रेन ऑफ सेवन सुल्तान ऑफ दिल्ली, किसने देखा है रेन ऑफ सेवन सुल्तान्स ऑफ दिल्ली। करेक्ट आंसर है आमिर खुसरो। आमिर खुसरो द पैरट ऑफ इंडिया वाज बोर्न एट, आमिर खुसरो का जन्म कहाँ हुआ था, तो इसका जन्म हुआ था पतियाली में। अब कुछ एसर्शन और रीजन है। एसर्शन कहता है कि मोहम्मद बिन तुगलक्स स्कीम ऑफ टोकन करेंसी वाज फेल्योर, बिल्कुल सही है। मोहम्मद बिन तुगलक हैड नो प्रॉपर कंट्रोल ओवर द इशुएंस ऑफ कॉइन, ये भी सही है। तो इसका आंसर हो जाएगा कि ए करेक्ट है, ए और बी दोनों करेक्ट है, और आर जो है करेक्ट एक्सप्लेनेशन है ए का, तो इसका आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट है द दिल्ली सुल्तान हु रोट हिज मेमोयर, किसने अपना खुद का मेमोयर लिखा था, तो इसका करेक्ट आंसर है जिसने खुद का मेमोयर लिखा था उसका नाम था फिरोज तुगलक। फिरोज तुगलक ने अपने खुद का मेमोयर लिखा था। द फेमस पोइट अमीर खुसरो वाज एसोसिएटेड विद द कोर्ट ऑफ, तो अमीर खुसरो था अलाउद्दीन खिलजी के कोर्ट में, करेक्ट आंसर है बी। क्वाइंस ऑफ विच मुस्लिम रूलर बिन इमेज ऑफ देवी लक्ष्मी, देवी लक्ष्मी का इमेज किस रूलर के क्वाइन पे था, तो करेक्ट आंसर है मोहम्मद गोरी के क्वाइंस पे ना देवी लक्ष्मी का भी को बनाया गया था। ठीक है, ये बहुत अच्छा सवाल है, बहुत लोगों को नहीं पता होगा। हु इस्टेब्लिश द दीवान मुस्ताखराज डिपार्टमेंट ऑफ एरियर्स, तो इसका सही आंसर है दीवान मुस्ताखराज जो इस्टेब्लिश किया था उसका नाम था अलाउद्दीन खिलजी, करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट देखते हैं विच वन ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज नॉट ट्रू अबाउट बलबन, ही प्रोपाउंडेड द थ्योरी ऑफ नियाबत ए खुदाई, ही इंट्रोड्यूस द इकतादारी सिस्टम, ही इलिमिनेटेड द पावर ऑफ तुर्कन ए चगलानी, ये तो सही है। ठीक है, ही क्वेल्ड द डाउन द रिवोल्ट ऑफ बंगाल, तो ये भी सही है। तो ये दोनों नीचे का सही है, और इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ही इंट्रोड्यूस द इकतादारी सिस्टम इसने नहीं लॉन्च किया था,
ठीक है आगे बढ़ते हैं। इकता सिस्टम जो था इल्तुतमिश ने लॉन्च किया था, हु एबोलिश द इकता सिस्टम को एबोलिश किसने किया था, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इल्तुतमिश ने इसको एबोलिश किया था, ठीक है एबोलिश किया था इसको। हु एज अ मुस्लिम जनरल हु टू हैव कंकर्ड बंगाल इन 13th century AD, तो करेक्ट आंसर है इसका इख्तियारुद्दीन बिन बख्तियार खिलजी, करेक्ट आंसर है बख्तियार खिलजी, इसका पूरा नाम आप देख लीजिए। आगे बढ़ते हैं। हु हैज़ बिन डिस्क्राइब्ड बाई एलियट एज द अकबर ऑफ द सल्तनत, अकबर ऑफ द सल्तनत किसको कहा गया है, तो इसका सही आंसर है फिरोज़ तुगलक को, फिरोज़ तुगलक को, बिकॉज ये थोड़ा सा ना धर्म के प्रति थोड़ा सा ये वो था लिबरल था। हु वॉज द फर्स्ट रियल किंग ऑफ सल्तनत, पहला रियल किंग कौन था सल्तनत का, तो कुतुबुद्दीन ऐबक जो था वो तो ऐवें ही था, मतलब वो तो आया और दास था ऐसे इस्टेब्लिश कर दिया, लेकिन एक्चुअल जो किंग था फर्स्ट एक्चुअल किंग तो वो था इल्तुतमिश। नेम वन फेमस पोएट ऑफ दिल्ली सुल्तान सल्तनत हु वाज एडोर्न्ड विद द टाइटल तुती ए हिंदुस्तान द पैरट ऑफ इंडिया, करेक्ट आंसर है अमीर खुसरो, करेक्ट आंसर है अमीर खुसरो, पैरट ऑफ इंडिया किसको कहते हैं अमीर खुसरो को कहते हैं। द बैटल ऑफ तराइन, तराइन की पहली लड़ाई पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गोरी के बीच में हुई थी, मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान, करेक्ट आंसर है सी। हु इंट्रोड्यूस द इकता सिस्टम, इकता सिस्टम किसने इंट्रोड्यूस किया था, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इकता सिस्टम जो था इल्तुतमिश ने इसको इंट्रोड्यूस किया था, इल्तुतमिश, करेक्ट आंसर है सी। नेम द सुल्तान हु इंट्रोड्यूस्ड रेशनिंग सिस्टम इन इंडिया, रेशनिंग सिस्टम इन इंडिया किसने लॉन्च किया था इंडिया में, तो करेक्ट आंसर है अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी ने बहुत सारे रिफॉर्म किए थे, तो रिफॉर्म में ज़्यादा आंसर इसी का लगता है, ठीक है। व्हेन डिड इख्तियारुद्दीन बिन बख्तियार खिलजी इन्वेड बंगाल, तो बंगाल पे इसने आक्रमण किया था कब, ये किया था बंगाल पे आक्रमण, करेक्ट आंसर है 1206 AD में, 1206 AD में इसने बंगाल पे आक्रमण कर दिया था। नेक्स्ट देखते हैं एसर्सन और अगेन रीजन देखते हैं। मोहम्मद बिन तुगलक लेफ्ट दिल्ली एंड फॉर 2 years डाइव्ड इन द कैंप कॉल्ड स्वर्ग द्वारी, एट दैट टाइम दिल्ली वाज रिवेज्ड बाय द फॉर्म ऑफ प्लेग एंड मेनी पीपल डाइड, तो इसका सही आंसर ए है, बिकॉज ए तो सही है इसमें, एसर्शन बिल्कुल सही है और रीजन भी सही है इन दोनों का, तो करेक्ट आंसर है ए। हाउ डिड सुल्तान कुतुबुद्दीन ऐबक डाइड, कैसे मरा, तो ये एक चौघन एक गेम था पोलो उसको कहते हैं, उसको खेलते समय मर गया था, तो ही डाइड आफ्टर फॉल फ्रॉम ए हॉर्स, अपने ही घोड़े से गिर के चौघन खेल रहा था ये मर गया, ठीक है करेक्ट आंसर है ए। नेक्स्ट देखते हैं हु वॉज द लास्ट रूलर ऑफ तुगलक डायनेस्टी, तुगलकों का अंतिम शासक कौन था, तो इसका सही आंसर है मोहम्मद शाह तुगलक, सही आंसर है मोहम्मद शाह तुगलक, ठीक है UPSC का सवाल है। द ओरिजिनल नेम ऑफ चंगेज़, गेंगीज़ खान का क्या नाम था ओरिजिनल, तो इसका नाम था चंगेज़ खान का ओरिजिनल नाम था तेमुचिन, ठीक है तेमुचिन। हु अमंग द फॉलोइंग कंपोज पोएम्स विद द पेन नेम गुलरुखी, गुलरुखी के नाम से पोएम किसने लिखा था, करेक्ट आंसर है सिकंदर लोदी। विच रूलर फाउंडेड द सिटी ऑफ आगरा, सिकंदर लोदी, ये भी इसका सही आंसर है सिकंदर लोदी। तो यहाँ पे हमने सल्तनत पीरियड के इम्पॉर्टेंट मोस्ट इम्पॉर्टेंट 72 क्वेश्चंस देखे हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, आपको इसको मतलब याद करना ही करना है। मिलेंगे अगले वीडियो में और उसमें देखेंगे हम लोग विजयनगर एम्पायर और उससे रिलेटेड क्वेश्चंस को देखेंगे, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट होगा। तो अगर आप चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो डेफिनेटली सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर लो। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।